भाई स्क्रॉल मत करना, बड़ी मुश्किल से तुम्हें ये वीडियो मिली है। अब सिर्फ 20 सेकंड मेरी बात सुन लो भाई, प्लीज सिर्फ 20 सेकंड। मुझे पता है तुम्हें वीडियो बनाने में दिक्कत होती है, तुम्हें शर्म आती है कि भाई मेरे घर वाले देखेंगे तो क्या सोचेंगे, मेरे रिलेटिव मेरी वीडियोस देखेंगे तो क्या सोचेंगे। बोलो भाई, सुनो, भाड़ में जान दो ऐसे रिलेटिव्स को, चूल्हे में जान दो, आग लगन दो ना भाई। अरे तुम कोई गलत काम थोड़ी कर रहे हो जो तुम्हें शर्माने की जरूरत है। वो रिश्तेदार तुम्हारा घर नहीं चला रहे, तुम्हें रोटी खाने को नहीं दे रहे, तो तुम क्यों उनके बारे में इतना सोच रहे हो। तुम्हें वीडियोस बनानी है तो बनाओ ना, शर्म क्या करनी इसमें। एक बात हमेशा याद रखना, वो तुम पर आज हंस रहे हैं, लेकिन कल जब तुम सक्सेसफुल बन जाओगे तो वही लोग अपने